एक घर में एक चालाक बिल्ली रहती थी और पास ही पिंजरे में एक चतुर तोता। बिल्ली रोज तोते को देखती और सोचती, किसी तरह इसे बाहर निकालूं। एक दिन वो बोली, तोते भाई, तुम कितने प्यारे हो, बाहर आओ, दोस्ती करेंगे, साथ खेलेंगे। तोता हंसकर बोला, बिल्ली बहन, आपकी बात मीठी है पर नीयत थोड़ी खोटी है। भूखी दोस्ती से मैं दूर ही ठीक हूँ। बिल्ली शर्मिंदा हो गई और चुपचाप चली गई। कुछ दिनों बाद वही बिल्ली बीमार पड़ गई, चल भी नहीं पा रही थी। तोते ने सब देखा और जोर जोर से मालिक को आवाज लगाई। मालिक आया, बिल्ली का इलाज कराया